दोस्तों, बहुत बार लोग हमारे पास इस शिकायत के साथ आते हैं कि जब भी वो कुछ एक्सरसाइज करते हैं या वेट्स ट्रेन कर रहे हैं तो उनके शोल्डर या अन्य जोड़ों में कुछ क्लिकिंग साउंड आते हैं और वो उसको लेके चिंतित भी रहते हैं। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि अगर वो जो क्लिक साउंड्स हैं वो पेन फ्री हैं, उनके साथ कोई दर्द एसोसिएटेड नहीं है, वो नॉर्मली जो मांसपेशियाँ या सॉफ्ट टिश्यू हमारे जॉइंट्स या बोनी कॉन्टूर्स के ऊपर जब मूव करती हैं तो उसकी वजह से हो सकते हैं और वो कोई चिंता का कारण नहीं है। बट अगर यही जो क्लिक्स हैं वो पेन के साथ एसोसिएटेड हों या फिर उसके साथ हमें एक फीलिंग ऑफ वीकनेस फील हो, जो हमें लगे कि बाजू में स्ट्रेंथ लॉस हो रहा है उस क्लिक के साथ, या फिर हमें जो शोल्डर या बाकी जॉइंट है वो अनस्टेबल लग रहे हैं उस क्लिकिंग के साथ एसोसिएटेड है, तो उसे इग्नोर नहीं करना चाहिए। उसे प्रॉपर इवैल्यूएशन करना चाहिए और जानने की कोशिश करनी चाहिए ये क्लिक्स क्यों हो रहे हैं। सो अगर क्लिक्स पेन फ्री हैं, आपके फंक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं है, तो हाँ, आप निश्चिंत रहिए, कोई मेजर प्रॉब्लम आपको नहीं है। बट अगर क्लिक्स के साथ इंस्टेबिलिटी, वीकनेस या फिर पेन बढ़ रहा है तो डेफिनेटली हम उसे इवैल्यूएट करना चाहिए। धन्यवाद।